मेरा भाई मेरे पीछे पड़ा हुआ है, पड़ा है। भाग एक गोल गोल चक्कर होगा। पापा देख लो आईफोन 13 ओट्स खा रहे हैं लोग। मौसी को आपको दिखाता हूँ। ये देखो मेरा बदमाश सब आए। मार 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 मार। मेरा बदमाश सब आए क्या कुछ करता है। देखो हमारा बुल्लू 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 तो तुम्हारा मुखটা দেখাতো আসো। हेलो बोलो तो সবাইকে हेलो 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 बोलो। अब देखो 1 मिनट का व्लॉग हो रहा है और अभी देखो लो बाहर का व्यू ये चल रहा है। ये दो मेरी पापा है बगमैन, मेरी काका है सेल्टोस और मेरे अंकल की सेल्टोस और भी है। मैं शूज़ पहन कर आ जाऊँ मेरे आपको दिखाता हूँ उधर का व्यू। छोड़ा बहुत बड़ा गार्डन है हमारा। अभी मैं पहुँच चुका हूँ। पूरी मेरी पापा की थार खड़ी है। बस इधर से और नहीं जाऊँगा। देख लो उधर एक सेंटर भी है देख पा रहे हो, जो कलर की और एक MG की एस्ट्रो टॉप मॉडल। फिर से हम चलते हैं। ये रे पापा इधर मैजिक कर रहे हैं पापा। ये देखो मैजिक कर रहे हैं और मेरा बदमाश सा भाई वो देख मेरे दादू आ गए। ये देखो ये देखो मेरा पुल्लू। और ये मेरा भाई जो एकदम बदमाश है पुल्लू। हेलो बोले तो सबाई के अच्छी हूँ। मैं भी ओट्स खा रहा हूँ। इंट्रोडक्शन बढ़िया मत बेटा गरम करे नहीं आते तो वो सब बड़ी এটা করে चुन्नी ऐसे तो चुन्नी ऐसे तो ये देखो ये ओट्स खा रहे हैं। मैं ओट्स का व्यू दिखाता हूँ इधर से। ये देखो उसके अंदर है ये पोमेग्रेनेट्स। ये देखो मेरा भाई देखो ये इतना बदमाश है। आईफोन ले लिया 12 ले लिया और ये कुछ कर रहा है। ओह ओह माम डाकला तो गदा नहीं बने से दिन चोस हाँ सत्ती बने से बोल लो আমাকে हैं तो व्लॉग को मैं एंड करने जा रहा हूँ। बाय।